नहीं, ये मौत नहीं, ये हत्या का मामला है सीधा सीधा। ये जब 6 बच्चों की जान गई थी सिरप से, तभी अगर एक्शन ले लिया जाता। स्वास्थ्य मंत्री जी ने उस समय उसका संज्ञान लिया नहीं, और 3 दिन जांच लेट हुई। दशहरा मनाते रहे ड्रग्स कंट्रोल के वो जांच अधिकारी, जबकि तमिलनाडु सरकार ने तुरंत उस पर बैन वहां पे लगा दिया था, लेकिन मध्य प्रदेश में बैन नहीं लगा। अगर ये पहले संज्ञान ले लेते कि इसमें जहर है, तो ये मान के चलिए कि जो और 6 लोगों की जान गई है बच्चों की, वो नहीं जाती। ये आंकड़ा 12 हो गया, लेकिन सरकार उसको मानने को तैयार नहीं। पूरी तरह से सरकार और स्वास्थ्य विभाग घेरे में है। ये वो डॉक्टर जो सोनी छिंदवाड़ा के, जिन्होंने प्रिस्क्रिप्शन दिए, उनके परिवार के ही लोगों के मेडिकल स्टोर है, ये हर चीज संदिग्ध है। इस पूरे मामले की जांच भी हो, कंपनी भी ब्लैक लिस्ट हो, उसको तुरंत बंद किया जाए, और जो भी लोग इन्वॉल्व हैं इसमें, पूरी 0 से A to Z, इन सब पे FIR होना चाहिए। क्या मानते हैं उप मुख्यमंत्री से भी FIR? उप मुख्यमंत्री जी अगर क्लीन चिट शुरू में नहीं देते और इस पे संज्ञान लेके कार्रवाई करते, तो मैं समझता हूं ये स्थिति नहीं बनती। और ये मांग है हमारी कांग्रेस पार्टी की कि पीड़ित परिवारों के लोगों को 50-50 लाख रुपए दिए जाने चाहिए सरकार की तरफ से, और जो बच्चे बाकी जो बच्चे और बीमार हैं वहां, उस चाहे छिंदवाड़ा हो या दूसरी जगह, उन सबका भी इलाज टॉप प्रायोरिटी पे किया जाए, जिससे और जाने न जाएं।